अरे मेरे भाइयों, टिकटॉक तो यूं ही बदनाम है, असली छपरीगिरी तो इंस्टाग्राम पे हो रही है। क्या सोच रहे हो मैं इस छपरी के बारे में बोलूंगा? नहीं, छपरी तो वो है, लेकिन मैं नया छपरी लाया हूँ। नहीं भाई, पहले इस हैंडसम लौंडे का चेहरा तो देखो। इसे लग रहा है लड़कियां इसको देख के अट्रैक्ट हो रही हैं। अरे मेरा कद्दू भाई, तू बहुत गलत फहमी में है। लड़कियों को तो लग रहा है तू उसका फोन छीन के ना भाग जाए, और तू अपने आप को शाहरुख खान समझ रहा है।